Hello students, as per the chapter is over for business, we have completed the chapter of national achievements of management, national achievements of management. So today we will start the topic known as case studies. It is a very important aspect for a business subject, as we have done many case studies in MS Standard. So today we will start our case study. As you know that the identification of a sentence is to be highlighted, what points are related to that particular topic. We have studied this kind of things in 11th standard also. So today we will start our first chapter, nature and significance of management case study. Today we will have limited case studies to understand better and more accurately. So I'll start my first question. It is the question number 1. Joe's enterprise decided to have a meeting of all the key employees of different departments in the organization. The main motive is to tell the employees to keep the target of 20% increase in the sales as many objectives when they work throughout the year. The meeting is full of ideas regarding the employees and processes involved. Various plans are made of harness the potential of an employee and streamlines the processes. However, with the passage of a few days, the external business environment checks the capability of the organization to adapt to the situation. The company successfully comes out at the end of the year by flying colors. ये केस स्टडी है, इसको हमने अपने रीड किया है. विजिबल हो सकता है और नहीं हो सकता है. नॉर्मली अगर आप विजिबली देख रहे हो तो ये केस स्टडी मैंने फ्रेम की है. इस फ्रेम के अंदर यहाँ पर पोटेंशियल एक एंटरप्राइज की बात की है जो नॉर्मली अलग अलग डिपार्टमेंट एम्प्लॉयज को बुलाकर एक टारगेट अचीव करने के लिए कह रहा है जो 20% सेल्स इंक्रीज की तरफ ले जाने को कह रहा है पूरे साल में. और जो एम्प्लॉयज होते हैं उनके पास अलग अलग आइडियाज, टेक्नोलॉजीज, प्रोसेसेस, बहुत सारे मेथड उनके पास अवेलेबल है. और पोटेंशियल जो एम्प्लॉय पोटेंशियल उसको फाइंड करके प्रॉपर्ली यूटिलाइज करके वो कह रहे हैं. यहाँ पे कुछ एक पॉइंट ऐसा भी दिया है जो एक्सटर्नल बिजनेस के अंदर कैपेबिलिटी चेक करने के लिए वो लोग एक सिचुएशन भी क्रिएट कर रहे हैं और सक्सेसफुली वो उसको कंप्लीट भी कर देते हैं एट ऑफ द ईयर. तो उसी बेस पे यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया है, व्हाट आर द वेरियस कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट यू कैन फाइंड. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको फाइंड करना. नेक्स्ट पार्ट आपको दिया है, फाइंड हाईलाइटेड ईयर. आपको जो भी पॉइंट मिलते हैं जो रिलेवेंट लगते हैं वो रिलेवेंट पॉइंट आपको लिखने हैं और लिखने के साथ में उसको आइडेंटिफाई भी करना है. एंड आल्सो आइडेंटिफाई द लाइंस विद दिस कैरेक्टरिस्टिक्स हैज बीन हाइलाइटेड. यहाँ पे आंसर ऑलरेडी मैंने लिखा हुआ है तो आंसर्स के अंदर दिया हुआ है द वेरियस कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट इन्वॉल्व्स हियर आर गोल ओरिएंटेड. क्योंकि हमें 20% सेल इंक्रीज करने को बोला था, इसीलिए इस केस के अंदर हम पहला पॉइंट लेके चलते हैं गोल ओरिएंटेड. द मेन motive is to tell the employees to keep the target of 20% increase in the sales as the main objective when they work throughout the year. आपको पता तो है कि कंपनी का एक ऑर्गेनाइजेशनल गोल होता है. जब ऑर्गेनाइजेशनल गोल अचीव होता है तो ऑटोमेटिकली पर्सनल ऑब्जेक्टिव गोल भी अचीव हो जाता है. तो बाय डिफॉल्ट इसलिए यहाँ पे कहा गया है कि इंक्रीज द सेल्स. 20% सेल्स इंक्रीज करने को बोला. तो जब सेल्स इंक्रीज होता है तो ऑटोमेटिकली कंपनी की ग्रोथ होगी. इसलिए फर्स्ट पॉइंट में यहाँ पे हाईलाइट हमेशा करूँगा जो यहाँ से शुरू होता है मेन लाइन, और इस मेन लाइन के बेस पे हम लोगों ने लिखा है गोल ओरिएंटेड. अब नेक्स्ट पॉइंट जो मैं कंसीडर करता हूँ वो है आपका मल्टी डायमेंशनल. अब मल्टी डायमेंशनल मतलब यहाँ पे अलग अलग आइडियाज लेके लोग चलते हैं. लोगों के पास अलग अलग स्ट्रीम लाइन्स होती है, एम्प्लॉयज के हिसाब से वो काम कर रहे हैं, ऑपरेशन लेवल पर काम कर रहे हैं. तो इसलिए मैं यहाँ पे मल्टी डायमेंशनल वर्ड यूज करता हूँ. Various plans are made to harness the potential of employees. अलग अलग स्ट्रेटेजीज बनाते हैं और स्ट्रेटेजीज बनाने के बाद में उसे फ्रेम करते हैं. फ्रेम करने के बाद में एम्प्लॉयज के थ्रू उसको ऑपरेशन लेवल तक ले जाते हैं और उस काम को अचीव करने के लिए बहुत मेहनत करते हैं. बाय डिफॉल्ट वो टारगेट को अचीव करना ही चाहते हैं, इन दी एंड तो गोल ओरिएंटेड होना है. नेक्स्ट पार्ट इज डायनामिक्स. अब इस पॉइंट को हम लोग यहाँ से कंसीडर कर सकते हैं.
यहाँ से लेके यहाँ तक। यहाँ पे ऐसा बोला हुआ है कि कोई भी कंपनी को तुरंत या फिर डे आफ्टर थोड़ी बहुत प्लानिंग करने के बाद में ऐसा कुछ करना है कि उनका जो टारगेट जो है वो इन दी एंड फुलफिल हो जाना चाहिए। तो इसलिए यहाँ पे कहा है however with the passage of few days the external business environment checks the capability of the organization to adapt the situation। आपको पता है कि मार्केट की सिचुएशन अनसर्टेन कभी भी चेंज हो सकती है, तो चेंज होने वाले एनवायरनमेंट के अंदर आपकी ऑर्गेनाइजेशन सर्वाइव कर सकती है कि नहीं कर सकती है, उसकी टेस्टिंग नहीं कर सकते हैं, और टेस्टिंग करने के बाद उसमें चेंजेस ला सकते हैं। तो ये कुछ पहला केस हमने कंप्लीट किया। अब दूसरा केस देखते हैं। दूसरा चीज देखते हैं जो आपका फर्स्ट एकदम स्टार्टिंग में हमने मैनेजमेंट के रिलेटेड टॉपिक पढ़ा था, उसके अंदर इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी के बारे में पढ़ा, तो उसी के रिलेटेड एक केस है यहाँ पे। गोल्ड लैंड प्राइवेट लिमिटेड इज अ wheat producing company. Daily 5,000 bags of wheat weighing 10 kg each are produced here. In comparison to the previous year, this year has been less number of bags. There is a year has been less number of bags produced on the per day basis. The number is around 4,500, which is lesser than the target of 5,000 set by the company. The company, however, has been able to reduce the cost involved in comparison to the last year's spending on the production and packages of each bag. The quality of the bag has also been up to the mark. यहाँ पर efficiency and effectiveness के बीच का comparison है। यहाँ पे एक चीज कही है कि इन्होंने टारगेट बनाया जिसके अंदर 5,000 bags of wheat 10 kg each पूरे साल को बनाना है, लेकिन लास्ट ईयर के कंपेयर में इस साल उन्होंने 500 यूनिट्स कम बनाए, लेकिन उसकी क्वालिटी, उसके अंदर जो खर्चा होता है वो, और उसके साथ में बैग की जो क्वालिटी है उसके अंदर इम्प्रूवमेंट किया। तो इस केस में आपको यहाँ पे आंसर लिखना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे जो लाइन को उसने इग्नोर किया उसके बारे में फाइंड करना है। आइडेंटिफाई द कॉन्सेप्ट ऑफ मैनेजमेंट इग्नोर्ड हियर। यहाँ पे मैनेजमेंट का एक कॉन्सेप्ट जो इग्नोर किया गया उसके बारे में पढ़ना है। तो पहला पॉइंट जो है द कॉन्सेप्ट ऑफ मैनेजमेंट इज इग्नोर इफेक्टिवनेस। यहाँ पे इफेक्टिवनेस को इग्नोर किया गया। इग्नोर करने की वजह से यहाँ पे एज अ क्वांटिटी प्रोड्यूस्ड हियर इज लेस देन द टारगेट। इफेक्टिवनेस जो हमने टारगेट फिक्स किया था वो टारगेट उनका फुलफिल नहीं हुआ है। क्वालिटी इंप्रूव हुई, टाइम पे काम कर लिया, लेकिन जो टारगेट को अचीव करना था वो अचीव नहीं हुआ। इफेक्टिवनेस रिक्वायर्स आउटपुट टू बी इन रिक्वायर्ड क्वांटिटी, टाइम एंड क्वालिटी। ये तीनों चीजों को वो करना चाहिए। मीन्स आउटपुट जो होना चाहिए क्वांटिटी, टाइम एंड क्वालिटी को ध्यान में रख के करना चाहिए, तब जाके वो इफेक्टिवनेस बन जाता है। लेकिन ये इफेक्टिवनेस को इग्नोर किया गया है। यहाँ पे टारगेट जो है वो कम किया गया, जैसे 4,500। नेक्स्ट केस हम लोग देखते हैं यहाँ पर। केस नंबर 3। अब इस केस नंबर 3 के अंदर देखते हैं a floor manager of a mall is a very good manager as he utilizes all the functions of management. All the functions of management आपको पता है, planning, directing, organizing, staffing and controlling। ये तीनों चार पांचों फंक्शन का इस्तेमाल प्रॉपर्ली करता है to minimize cost of maintenance of this area। उसके एरिया मॉल की तरफ जो मॉल का मैनेजर है, जो बहुत अच्छा मैनेजर है, फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट पूरा यूटिलाइज करता है। यूटिलाइज करने के बाद वो कॉस्ट ऑफ मेंटेनेंस जो है उसको भी कंट्रोल करता है, मिनिमम करता है। He directs all the staff members under him to follow the targets and advises them to put their efforts in the direction of achievement of these targets। वो अपने मॉल के अंदर जितने भी एम्प्लॉयज या जो स्टाफ मेंबर्स हैं उन लोगों के लिए एक फॉलोइंग टारगेट बनाता है। उस टारगेट को फॉलो करने के लिए वो कह रहा है और अचीव करने की भी कोशिश करनी चाहिए, तो ऐसा कहता है। अंडर हिज गाइडलाइंस द एम्प्लॉयज एडमिट दैट दे लर्न अ लॉट एंड एबल टू मीट देयर टारगेट।
वो जो एम्प्लॉयज है उस मॉल के अंदर वो ऐसा कहते हैं कि इस मैनेजर के नीचे उन्होंने बहुत कुछ सीखा, पढ़ा लिखा नहीं कह सकते, प्रैक्टिकली उन्होंने बहुत कुछ सीखा और सीखने के बाद वो टारगेट को अचीव कर रहे हैं। दिस हैज रीच्ड द इंक्रीज इन देयर सैलरीज, और इसी की वजह से उनकी सैलरीज के अंदर ग्रोथ होने लगी। अब यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट पॉइंट दिया हुआ है, आइडेंटिफाई द इम्पोर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट हाईलाइटेड अबव। अब ऊपर से बताते हैं कि हम लोग इम्पोर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट क्या होना चाहिए। तो पहला है मैनेजमेंट इंक्रीज एफिशिएंसी, क्योंकि ये गुड मैनेजर है, गुड मैनेजर होने की वजह से ये पूरे फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट को इस्तेमाल करता है। इस्तेमाल करने के बाद में मेंटेनेंस एरिया के अंदर उसको कॉस्ट को मिनिमाइज करता है। इसलिए पहला पॉइंट जो कंसीडर करते हैं मैनेजमेंट इंक्रीज एफिशिएंसी। नेक्स्ट पार्ट को हम लोग लेके चलेंगे, मैनेजमेंट हेल्प्स इन अचीविंग ग्रुप गोल्स। ग्रुप गोल क्यों यहाँ पे कहा, क्योंकि उसने अपने स्टाफ को एक डायरेक्शन दिया, गाइडेंस दी, गाइडेंस देने के बाद में एफर्ट्स दिए और उनको कहा कि टारगेट अचीव करना, और जब वो टारगेट अचीव करेंगे तो ऑटोमेटिकली ग्रुप गोल्स को वो फुलफिल कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे, मैनेजमेंट हेल्प्स इन अचीविंग पर्सनल गोल्स, क्योंकि जब आप टारगेट अचीव कर लेते हो तो अचीव करने की वजह से आपकी पर्सनल ग्रोथ के अंदर भी इम्प्रूवमेंट होती है। जैसे यहाँ पे सैलरी इंक्रीज का एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं। This is the fourth case. We'll see this fourth case. Fourth case is related to the topic considered as functions of management. Alpha Beta Incorporation decided to go to the perfect coordination in the various aspects of the company. They focused on synchronizing of all the activities of the organization. For this, they know coordination will be the key at the stage of thinking of what is to be done through the year, which decides to take into consideration the harmony between the goals of the organization and those of the individual departments. When they hire employees, they pay them out after evaluating their work in terms of how efficient they are. Finally, when the last month of the production comes, they time and again check the deviation between the set target and the actual production done. बहुत ही लंबा पैराग्राफ था, लेकिन इस पैराग्राफ के अंदर सिंपल सा कहा है कि कोऑर्डिनेशन से आप कोई भी टारगेट को अचीव कर सकते हो। और यहाँ पे इवैल्यूएशन किया जाता है, पहले प्लानिंग करना है कि कोऑर्डिनेशन करना है, कोऑर्डिनेशन करने के बाद आपको ग्रुप एक्टिविटी को ध्यान में रखना है, फिर गोल ओरिएंटेड को ध्यान में रखना है, उसके बाद में इवैल्यूएशन करना है, गाइडेंस देनी है। ये सब चीजें इस पॉइंट में मेंशन की है। In the above paragraph, the main focus is on coordination. Clearly, however, various functions of management also comes into picture. बहुत सारे मैनेजमेंट के फंक्शंस यहाँ पर फुलफिल हो रहे हैं। You have identified the three functions. You have defined the three identifications of functions of management highlighted in the coordination paragraph. आपको पैराग्राफ के अंदर से तीन ऐसे पॉइंट निकालने हैं जो हाईलाइट करते हैं आपके फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। तो मैंने पहला किया हुआ है प्लानिंग। अब प्लानिंग कहाँ से आया? प्लानिंग बाय डिफॉल्ट यहाँ पर आपने एक स्टेज पे पूरे साल की प्लानिंग करनी है और हर एक इंडिविजुअल डिपार्टमेंट को आपने टारगेट भी दे दिया है। तो ये एक पॉइंट को हम लोग प्लानिंग में ले जा सकते हैं। At the state of thinking of what is to be done throughout the year, they decide to take into consideration and harmony between the goals of an organization and those of the individual departments. Departments को उन्होंने डिवाइड करके देते हैं। और उसके बाद में आता है आप हायर करते हैं। यहाँ पे एक वर्ड यूज किया है हायर, जैसे वर्ड आ गया मतलब आप स्टार्टिंग करना शुरू कर दिए। तो इसीलिए सेकंड पॉइंट हम लोग यहाँ पे कंसीडर करते हैं स्टार्टिंग करने का मीनिंग यहाँ पर यह है कि यहाँ पे एम्प्लॉय को आप हायर करते हो, उसको आप जज करते हो और जज करने के बाद आप ये भी देखते हो कि वो एफेक्टिवली अपना काम करता है कि नहीं या एफिशिएंटली वर्क कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। ये चीजें आप यहाँ पे कंसीडर कर सकते हो। नेक्स्ट पार्ट इज फाइनली व्हेन द लास्ट month of production comes, they time and check again the deviation between and set the target in the actual production done. ये एक पॉइंट जो
हम लोगों ने पढ़ा है कि परफॉर्मेंस चेक करना हर कंपनी की एक नीड है, वो कंपनी नीड कंप्लीट करती ही है। और उस चेंजेस का मतलब ये होता है कंट्रोलिंग में परफॉर्मेंस चेक किया जाता है, तो ये चेक करते हैं कि वो कहीं पे मिस्टेक जो कर रहे हैं वो मिस्टेक नेक्स्ट टाइम में ना, इसलिए कंट्रोलिंग यहाँ पे करना जरूरी है। और हर कंपनी एवरी ईयर कंट्रोलिंग के ऊपर ध्यान ज़्यादा देती है। प्लानिंग एंड कंट्रोलिंग आर द स्टेप्स where the manager has to focus more, and then the other functions are very important also. लेकिन ये जो प्लानिंग एंड कंट्रोल के बीच का जो गैप होता है या जो डिविएशन होते हैं उसको फुलफिल करना या उसके अकॉर्डिंग प्लान करना बहुत ही ज़्यादा टफ टास्क में से टास्क है। नेक्स्ट पार्ट इज केस नंबर 5। अब इस केस के अंदर हम लोग नॉर्मली अगर देखेंगे इस केस में देखेंगे तो हम लोग प्रोफेशन के रिलेटेड टॉपिक में चलने वाले हैं। इन अ कंट्री में वंडरलैंड एक्टिंग ऑफ अ कंसिडरिंग एज अ प्रोफेशन, whosoever has to become an actor has to read books writing about acting. Those books tells the nerves of an acting, and without reading this book one cannot be considered as an actor. To judge the ability of an actor, an examination is conducted and then a degree is assigned to the qualified persons who can then act in a film. There is also a body which provides membership to the all the actors. They are about 30,000 actors in the Wonderland who are compulsory members of this organization. बहुत ही अजब सा है लेकिन प्रोफेशनल रिलेटेड है। यहाँ पे वंडरलैंड एक्टिंग एकेडमी है जिसके अंदर प्रोफेशनल लोग एक बुक पढ़ते हैं, जिस बुक का नाम आपको दिया हुआ है बुक रिटन अबाउट एक्टिंग। ये बुक पढ़ना उनके लिए कंपल्सरी है। अगर वो बुक नहीं पढ़ते तो उनके पास एक्टिंग करने की कोई स्किल्स नहीं है, वो ऐसा कहते हैं। और उसके बाद में उसकी बुक पढ़ने के बाद में उस एक्टिंग के ऊपर जजमेंट भी होता है, टेस्ट होती है। और टेस्ट होने के बाद जब वो क्वालिफाइड हो जाते हैं या उनकी एक्टिंग सक्सेस हो जाती है तो उनको एक सर्टिफिकेट भी मिलता है। वो सर्टिफिकेट के बेस पे फिल्म में ज्वाइन कर सकते हैं और ज्वाइन करने के साथ में वो मेंबर बनते हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के। और ऑर्गेनाइजेशन में यहाँ पर नियर अबाउट 30,000 एक्टर्स अवेलेबल है जो पढ़ रहे हैं और मेंबर हैं उस पर्टिकुलर वंडरलैंड इंस्टीट्यूट। तो यहाँ पर हमने बोला है व्हाट आर द 3 फीचर्स ऑफ प्रोफेशन हाईलाइटेड हियर। Also identify the line highlighted this feature. ये highlighted feature बहुत ही ज़्यादा important है क्योंकि आपको इस केस के अंदर से फाइंड करना होगा। Identify का मीनिंग ये है। अब यहाँ पे हम लोग चलते हैं तो well defined body of knowledge। क्यों well body defined knowledge बोलते हैं? क्योंकि यहाँ पे बुक आपको रीड करने हुआ है, read book written about acting। एक्टिंग के रिलेटेड जो बुक आपको पढ़नी है उसके बारे में बोला हुआ है। और जब आप इसको नॉलेज में ले लेते हो तो नॉलेज लेने के बाद में आप यहाँ पे काम कर सकते हो। इसके बाद में क्योंकि प्रोफेशन है तो प्रोफेशन का सेकेंड फीचर रिस्ट्रिक्टेड एंट्री है। हर कोई एक्टिंग की फील्ड में नहीं जा सकता, लिमिटेड लोग ही वहाँ पे एक्टिंग कर सकते हैं। इसलिए यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट आपको देंगे रिस्ट्रिक्टेड एंट्री। तो ये क्वालिफाइड पीपल लोगों को ही जज किया जाता है। टू जज एन एबिलिटी ऑफ एन एक्टर एन एग्जामिनेशन इज कंडक्टेड एंड देन अ डिग्री इज असाइन्ड टू द क्वालिफाइड पर्सन who comes there to act in a film। उनको फिल्म में एक्टिंग करने का चांस मिलता है बिकॉज ऑफ रिस्ट्रिक्टेड एंट्री। नेक्स्ट पॉइंट आपको दिया है प्रोफेशनल बॉडी। अब यहाँ पे प्रोफेशनल बॉडी है जो मेंबरशिप अलॉट करती है एक्टर्स को। तो यहाँ पे कंपल्सरी एक्टर्स को वंडरलैंड में एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक सर्टिफिकेट लेने के लिए मेंबरशिप लेना जरूरी है, इसलिए ये प्रोफेशनल एसोसिएशन भी है। ओके, दैट्स इट टुडे फॉर case study, 5 case studies we have seen. We'll see next case in the next lecture. Thank you.